तो गाइस देखिए हम लोग गेम प्ले कर रहे हैं, तो जल्दी देखते हैं। इसमें हम लोग प्ले करें दिया है और हम लोगों ने ये मोड भी चुन लिया, कौन सा मोड में खेलना है हम लोगों को। तो ये देखो हमारी थार आ चुकी है। अभी हम लोग इसको स्वराज में कन्वर्ट करने वाले हैं। ये देखिए अभी इसमें यीशु देशवाल की फ़ोटो लगने वाली है। स्टंट मोड भी ऑन होने वाला है इसका, ये देखो। तो जल्दी से जल्दी इसको आप लोग देखते रहिए कैसे ये होता है। ये देखो इसकी ये आगे से पीछे से कितना सुंदर लगता है। चलो अब जल्दी से इसको हम लोग इसके पीछे वो यीशु देशवाल की फ़ोटो लगाते हैं। चलो लगने वाली है, ये वाली नहीं चाहिए हम लोगों को, हाँ यही तो चाहिए थी। चलो आगे चलते रहिए हम लोग। तो गाड़ी हो चुकी है अपनी रेडी। ओ भाई साहब स्टोर का सभी ऐड आ चुका है, हम लोगों ने इसे बैक करके वापस से कर दिया है प्ले। तो ये देखो अपना फिर स्टंट मारने लगा है। और अभी हम लोग इसको जॉन डियर दूसरी कार से इसको जॉन डियर में बदलने वाले हैं। तो दूसरी कार से जो अपना आएगा, जो दूसरी कार आएगी उसको हम लोग जॉन डियर में कन्वर्ट करेंगे। ये देखो ये क्या मस्त स्टंट कर रहा है अपना ये। तो जल्दी से आपको दिखाते हैं जॉन डियर। तो देखो मैंने अभी यहाँ पे एक क्लिक में मेरी नई गाड़ी आ चुकी है। मैं इसमें जाऊँगा और यहाँ पे जॉन डियर को ख़रीद लूँगा। ये देखो अभी मैं जॉन डियर ख़रीदने वाला हूँ। ये देखो अभी ये जॉन डियर आ चुका है अपना। गाड़ी फिर से ऐड आ गया, मैंने फिर से बैक करके इसे ऑन किया। अब मेरा टोचन किंग जॉन डियर आ चुका है। तो जल्दी से हम लोग इनकी रस्सी खींच करने वाले हैं। देखते हैं उसमें कौन जीता है रस्सी खींच में। अगर आपको लगता है कि जॉन डियर जीतेगा तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए, और अगर आपको लगता है स्वराज जीतेगा तो शेयर एंड कमेंट सब कर दीजिएगा। तो आप इनका स्टंट जल्दी से करवाते हैं। तो अभी मेरे को इसे अगर इनका स्टंट करवाना है तो मुझे इसे मोड़ना होगा। गाड़ी टक्कर हो चुकी है अपनी, हम लोग इसे वापस से मोड़ रहे हैं। तो ये देखिए हमारा स्वराज कैसे ऊपर की तरफ नाच रहा है, ये देखो। तो ये अभी जुड़ने वाला है अपने स्वराज में, देखते रहिए आप लोग। बस इससे बस हम लोगों को एक बार ज़मीन में लैंड कराते हैं। तो चलो अपना टोचन किंग जॉन डियर आ चुका है ज़मीन पे। चलो जल्दी से इसे स्वराज से अपना जोड़ देते हैं। ये मैं क्या कर रहा हूँ, स्वराज से जोड़ते हैं इसे जल्दी से हम लोग। अरे भाई पीछे चले जा, हाँ पीछे जा रहा है। अब बस को एक बटन क्लिक करना है, ये लोग बन जाएंगे। और स्वराज तो ऊपर उठ गया अभी से। अभी नई गाड़ी स्पॉन होंगी। अब हम लोग इस देखेंगे कि कौन जीता है, स्वराज की जॉन डियर। तो हम लोग इनका रस्सी खींच हो चुका है मैंने एक क्लिक में। ये देखो ये लोग कैसे आगे पीछे हो रहे हैं। तो ये देखो कैसे ये लोग खेल रहे हैं अपने साथ एक दूसरे के साथ रस्सी खींच को। तो आपको क्या लगता है जॉन डियर जीतेगा कि स्वराज जीतेगा? चलो जल्दी से जल्दी देखते हैं इन्हें। अरे अभी तो ये लोग नहीं हट गए हैं, तो इस टक्कर मारो तो कौन जीतता है। अरे चलो चलो चलो, गाइस अपना जॉन डियर आगे है, स्वराज थोड़ा पीछे है। मुझे क्या लग रहा है कि जॉन डियर जीतने वाला है, क्योंकि आप लोगों को भी लग रहा होगा इस वीडियो को देख के। तो वो स्वराज जॉन डियर पता नहीं क्या कर रहा है। अरे अरे जरा मैं इन्हें रास्ते में तो लिया आया हूँ, जल्दी से ऑन करता हूँ। अरे मैं आगे, हाँ मैं अभी रुक जा भाई, रुक जा भाई, तुमने तोड़ दी अपनी गाड़ी। जल्दी चल हाँ चल, हाँ आगे। तो ये देखो गाइस यहाँ अपना टोचन किंग जॉन डियर खड़े हुए हैं। टोचन किंग है एक जॉन डियर, टोचन किंग जॉन डियर जो है वो हरा है, और जो अपना स्वराज है वो पूरा लाल है। और उसमें यीशु देशवाल की फ़ोटो भी छपी हुई है। हम लोगों ने वीडियो की स्टार्टिंग में उसमें फ़ोटो भी छपवाई थी। ये देखो ये लोग कैसे रस्सी खींच में खेल रहे हैं। ये देखो टोचन किंग जॉन डियर तो उसे खींच रहा है स्वराज को। तो ये देखो कैसे जॉन डियर उसको खींच के ले जा रहा है।
अभी गाइस मेरी गाड़ी खाई में घुस जाती, पर इन लोगों ने मुझे बता दिया कि खाई में गिरने वाली गाड़ी, तो रुक ब्रेक लगा दीजिए। टोचन किंग और स्वराज ने मुझे बता दिया। और नहीं गाइस, इन लोगों ने ये क्या कर दिया, मैंने तो इनकी बातों में ध्यान ही नहीं दिया, मैं तो कूद गया। शिट, लगता है मुझे कि अब मुझे यहाँ से निकलने का कुछ तो रास्ता चाहिए होगा। अरे ये लोग भी आ गए, चलो सही है, हमें को डरने की कोई बात ही नहीं है। अब मुझे ऐसे लग रहा है गाइस कि ये लोग यहीं फंस रहे नहीं, हम लोगों की गाड़ी निकलने वाली है। पूरा से बस इसे हम लोगों को आगे पीछे करना होगा, इधर उधर घूमना होगा इसको लेके। अपनी गाड़ी मस्त आराम से बाहर आ जाएगी। आप लोग देखिए मैं क्या कर रहा हूँ गाड़ी को निकालने के लिए। ये देखो, ये टोचन किंग जॉन डियर को टक्कर मार दी मैंने अपने गाड़ी के पीछे वाले टायर से। ये देखो, ये बात, ये कैसे हमारी गाड़ी ऊपर जा रही है। बस थोड़ा सा ऊपर पहुंची गई थी, पर मैंने उंगली पता नहीं क्या कर दी, वो पीछे हो गई। तो चलो बस आई गई। हाँ आ गई गाइस, ऊपर आ गई। अब पता नहीं मैं क्या करने जा रहा हूँ पता नहीं क्या करने जा रहा हूँ। चलो जहाँ भी जा रहा हूँ देखते हैं हम लोग कहाँ जा रहे हैं। चल। तो अरे भाई, फिर से खाई में चली गई गाड़ी। अरे नहीं, निकल गई। लगता है वो उस रैंप पे जाने वाली है। हाँ, ये वाला ब्लैक रैंप पे। अब ये यहाँ से कूदी मारेगी। और क्या भाई, स्लो मोशन रिकॉर्ड करा है हम लोगों ने इसमें, अच्छी है ना, स्लो मोशन रिकॉर्ड करा है। अब आप लोग देखना इसकी स्पीड कितनी ज़्यादा है। ये देखो इसकी स्पीड। अब ये एकदम से ब्रेक लगाएगी, एकदम से। इसने एकदम से ब्रेक लगा दिया, तो देखिए कैसे ये एकदम से ब्रेक लगा दी है। अब मुझे क्या लग रहा है कि अब ये इससे आगे नहीं जाने वाली है, तो देखते हैं ये कहाँ जाती है। तो वापिस से मुड़ चुकी है और ये ख़त्म।